So you're telling me कि जो लोग खराटे लेते हैं there are chances उनको stroke होने के चांसेस ज़्यादा हैं, हार्ट अटैक होने के ज़्यादा चांसेस हैं just because you're snoring. That's the first time. तो अब जो रिसर्च ने बताया है, और थाउजेंड्स ऑफ पेशेंट्स का डेटा है, ये कोई 100 या 10 लोगों का नहीं है, हजारों में पुरानी स्लीप हार्ट हेल्थ स्टडी, फ्रेमिंगहैम स्टडी, सबसे डेटा निकाल के देखा गया है कि जिन लोगों को मॉडरेट और सिवियर है उनकी चांसेस ऑफ स्ट्रोक, हार्ट अटैक, डिमेंशिया, बहुत ज़्यादा. सडन डेथ आर ऑल हायर.